स्टेट और सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट में क्या अंतर होता है? रेलवे या अन्य सेंट्रल की वैकेंसी में कौन सा कास्ट सर्टिफिकेट लगता है? स्टेट की भर्ती में कौन सा लगता है? सेंट्रल की भर्ती में कौन सा कास्ट सर्टिफिकेट लगता है? अगर आपने रेलवे, एसएससी या अन्य कोई सेंट्रल का फॉर्म भरा है तो आपके पास सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। स्टेट की सभी वैकेंसी के लिए स्टेट का कास्ट सर्टिफिकेट मान्य होता है, जो कि वीडियो में दिख रहा है। यह डिजिटल होता है और स्टेट की सभी वैकेंसी के लिए मान्य होता है, जबकि सेंट्रल की सभी वैकेंसी के लिए सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, जैसा कि वीडियो में दिख रहा है। यहाँ फॉर्मेट सेंट्रल की सभी वैकेंसी के लिए मान्य होता है। अगर आपके पास सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो आप स्टेट के कास्ट सर्टिफिकेट से सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। सब डिवीजन या तहसील के माध्यम से आपको 2 से 3 दिन में मिल जाएगा। स्टेट की सभी वैकेंसी के लिए स्टेट का कास्ट सर्टिफिकेट मान्य होता है, जबकि सेंट्रल में यह मान्य नहीं होता है। अतः आप सेंट्रल की वैकेंसी के लिए सेंट्रल फॉर्मेट का कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लें। यह कास्ट सर्टिफिकेट स्टेट की वैकेंसी के लिए होता है और स्टेट की सभी वैकेंसियों में मान्य होता है। इस पर केवल एसडीएम या लोक सेवा केंद्र की सील होती है, जबकि सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट सेंट्रल की सभी वैकेंसियों के लिए मान्य होता है। इस पर एसडीएम और एसडीओ की सील होती है, जो सेंट्रल को अप्रूव करती है। अगर आपके पास सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो आप बनवा लीजिए, क्योंकि सेंट्रल की सभी वैकेंसी के लिए सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।